हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है आजम मंसूरी और आप देख रहे हो बेस्ट प्रोडक्ट क्लिक। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले पैनासोनिक के एयर कंडीशनर के बारे में, जो कि 2023 का लेटेस्ट मॉडल के साथ में आ रहे हैं। कूलिंग परफॉर्मेंस की बात करें तो काफ़ी अच्छा है। PM1 फ़िल्टर के साथ में आ रहा है आपको। 4 वे स्विंग मिला है इसमें। स्मार्ट AC के साथ में आपको एनर्जी एफिशिएंसी रेशियो भी इसका काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है आपको। 5 स्टार रेटिंग के साथ में आपको AC आ रहा है 1.5 टन। काफ़ी अच्छा AC है आपका। पैनासोनिक का न्यू मॉडल आ रहा है। इसका फुल वीडियो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको जल्दी ही मिल जाएगा।